जी दोस्तों, आज ये इंस्टॉल किया हमने सनफ्लेक्स की 2.5 की लिथियम बैटरी। इसके साथ ये इन्वर्टर है फोटोन का। ये देखें ज़रा, अभी इस टाइम 2.0 का लोड ऊपर से आ रहा है, 2000 वाट आ रहे हैं और आगे लोड भी 1.5 यूज़ हो रहा है और बाकी ये बैटरी को चार्ज कर रहा है। और वापडा हमारी बिल्कुल ज़ीरो है। ये देखिए 0.2, ये प्रोटेक्टर की कोई होती है, लेकिन वापडा हमारी बिल्कुल ज़ीरो है। ये देखिए सिस्टम माशाल्लाह बेहतरीन इन्वर्टर है और बैटरी भी बहुत ज़बरदस्त किस्म की है। ये अभी 95% बैटरी है, इंशाल्लाह ये चार्ज होगी और शाम को ये बैकअप के तौर पे यूज़ होगी।